नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अरिहंत बांटिया और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पोइट्री विद अरिहंत पर। आज जो कविता मैं सुनाने जा रहा हूँ वो मैंने सब में एक नई आशा का संचार करने, एक नई उम्मीद जगाने के लिए लिखी है। इस कोरोना महामारी के कारण सबके मन में जो निराशा आई है, किसी ने अपने परिवारजनों, दोस्तों को खोया है और लॉकडाउन से जो आर्थिक समस्याएं उत्पन्न हुई हैं, इन सब ने हमें अंदर ही अंदर तोड़ दिया है। पर हमें घबराना नहीं है, हिम्मत बनाए रखना है और ईश्वर में विश्वास रखना है। सब ठीक होगा, ये पतझड़ का मौसम हटेगा और बहारें फिर से लौट आएंगी। जी हाँ, मेरी कविता का शीर्षक है बहारें फिर से लौट आएंगी। तो सुनिएगा। अंधेरा छटेगा उदासियों का, नभ में खुशियों की लालिमा छाएगी। तुम उम्मीद की ज्योत जलाए रखना, बहारें फिर से लौट आएंगी। तुम उम्मीद की ज्योत जलाए रखना, बहारें फिर से लौट आएंगी। खुल जाएंगे सभी पाबंदियों के ताले, बंद नहीं होगा फिर कोई अपने ही घर में। खुले आकाश जैसी नजर आएगी ये धरती, सभी उड़ान भरेंगे फिर उस अंबर में। वो दिन दूर नहीं जब हमें देखकर ये धरती माँ फिर से मुस्कुराएगी। जी हाँ, वो दिन दूर नहीं जब हमें देखकर ये धरती माँ फिर से मुस्कुराएगी। तुम उम्मीद की ज्योत जलाए रखना, बहारें फिर से लौट आएंगी। हम सभी ने न जाने कितने अपनों को खोया है, हालत देखकर पृथ्वी की, प्रकृति का कण कण रोया है। पर हम हारे नहीं, हौसला अब भी बरकरार है। गिर कर उठेंगे फिर से, यही मानवता की पुकार है। हारना सीखा कहाँ हमने जीवन में, हारना सीखा कहाँ हमने जीवन में। अब तो जीत कर ही सांस में सांस आएगी। तुम उम्मीद की ज्योत जलाए रखना, बहारें फिर से लौट आएंगी। कहते हैं हर हारे का कोई सहारा होता है, सुना है हर डूबती नैया का किनारा होता है। विश्वास है हमें अपने ईश्वर पर, विश्वास है हमें अपने ईश्वर पर, जो हर क्षण हमारे साथ है। तिर जाएगा कोई नौसिखिया भी, जिसके सर पर उसका हाथ है। भरोसा रखना उस अटूट शक्ति पर, भरोसा रखना उस अटूट शक्ति पर, वो अपना असर जरूर दिखाएगी। तुम उम्मीद की ज्योत जलाए रखना, बहारें फिर से लौट आएंगी। तुम उम्मीद की ज्योत जलाए रखना, बहारें फिर से लौट आएंगी। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की कविता। उम्मीद है आप सबको पसंद आई होगी। बस हमें सकारात्मक रहना है और उम्मीद जगाए रखनी है। तो विदा लेता हूँ आपसे आज के लिए, फिर हाजिर होऊंगा एक नई कविता के साथ। थैंक यू। जय हिंद।